इधर से इसका देखो बैकग्राउंड देखो। स्टीयरिंग तो आइए गाइस चलते हैं। चलिए आज मौसम कुछ ज़्यादा खराब है, बारिश पड़ रही है। ओ भाई गाड़ी देख जो भाई कैसे बढ़ रहा है। आप देख रहे हो मौसम में कुछ ज़्यादा खराब हो रहा है। चलते हैं हम तो आज हमें कहीं जाना भी है। जल्दी से अपनी गाड़ी को खड़ा करते हैं, चलते हैं अपने। अरे यार कुछ गाड़ी को यहाँ पार करते गाइस सोने के लिए।